बिसम आज मैं मैं बनाऊंगी दही तो बहुत ही ज़बरदस्त दही बनेगा खट्टा भी नहीं होगा और मीठा दही होएगा मीठा दही होगा और पानी भी नहीं छोड़ेगा रमज़ान शरीफ है दही बनाएं कैसे बनाएंगे ये आप देख लें ज़बरदस्त ये रेसिपी है दही की तो इसमें डाल देंगे दूध एक लीटर दूध है मेरे पास बिसम बर्तन अच्छा गर्म हो गया था तो इसलिए ये एक लीटर दूध मैंने डाल दिया अब इसको उबाल देते हैं तो ये दूध को उबाला आ गया तो अब गैस को बिल्कुल तो स्लो कर देना इसको दूध को अच्छी तरह एक दो उबाला दबा लेना इस तरह अच्छी तरह फेंटते जाना है तो इसी दूध में थोड़ा सा मैं दूध निकाल लूँगी ये थोड़ा सा दूध हम खा लिया इसको बताती हूँ बाद में ये क्या करना है तो अब इसको अच्छी तरह फेंटते जाना है ये पकते हुए इस, इसका पानी जो होता है वो सूख जाए तो दूध तो पक रहा है तो अब इसमें जो कॉर्नफ्लावर है मैंने एक टीस्पून ले लिया है कॉर्नफ्लावर इसी दूध में हम डालेंगे जो हमने निकाला था तो इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेना ये हम डाल देंगे मिशी हमारे रही। ये देखना जाग इसके ऊपर जाग आती जा रही है इस यही यही ही, ही, ही मलाई बनेगी ऊपर नहीं के ऊपर जो होती है ना मलाई ये वो मलाई बनेगी तो अब ये दूध हमने ये ले ली है हंडी तो इसके अंदर ये डाल देंगे इसमें लहरा लगेगा देखें माशाल्लाह से दूध ठंडा हो गया तो अब देखें ये आराम से फिंगर डूब रही है और एक दो मिनट देखें आपकी फिंगर जले ना बस इतना दूध गर्म होना चाहिए तो अब इसको अच्छी तरह फेंक लेना रही अब ले लेंगे ये दही थोड़ा सा दही लेना है इतना सा ये खट्टा दही नहीं है जो खट्टा हो तो थोड़ी सी चीनी मिला लें तो ये आप एक तरफ ये लगा देंगे थोड़ा सा इतना ही इधर लगा देंगे और ये इसको ला देंगे ऐसे करके तो अब इसको देंगे इसके ऊपर कपड़ा दे के अब सर्दी है तो कपड़ा देना पड़ेगा कपड़ा दे के तो मैं रख दूंगी किसी गर्म जगह के पे मैं रखूंगी ओवन के अंदर तो अब आठ घंटे हो गए हैं दही को तो ये देखिए माशाल्लाह से जबरदस्त जमा हुआ है मैं काट के दिखाती हूँ इस्तेमाल करेंगे ये ले लेंगे एक बॉल ये ले लिया है मैंने तीन किलो चिकन तो अब डालेंगे मैं नमक ये मैंने दो चम्मच डाल दिए बाद में कम होगा तो बाद में डाल देंगे ये कुटी लाल मिर्च थोड़ी सी डाल देंगे हाफ टी स्पून और ये डालेंगे वाइट पेपर वन एंड हाफ़ टेबल स्पून ये ज़ीरा है वन टेबल स्पून खुश्क धनिया पाउडर दो टेबल स्पून और ये कढ़ाई मसाला है डेढ़ टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट ये डाल दूंगी मैं दो टेबल स्पून ये है लेमन जूस ये दो टेबल स्पून कर दिया अब शामिल करूंगी ये दही इसमें मिक्स कर दूंगी अच्छी तरह हल्दी इसमें नहीं रह जाएगी क्योंकि इसका कलर हमें वाइट चाहिए तो इसलिए हल्दी को नहीं शामिल करेंगे वन टीस्पून चिकन पाउडर ये शामिल कर दूंगी और ये हो गया अच्छी तरह मिक्स तो इसको पूरी रात पड़ा रहने देंगे मैरिनेशन होने के लिए जितना ये मसाला लगा के रखेंगे उतना ही ये मजे का बनेगा अब इसको फ्रिज में रख देंगे मैंने मैं तो अब ये प्याज प्याज को मैंने ग्रीज ठीक है अपने अंदाज से पका लगी हूँ वो मैरिनेशन भी है नहीं वो तेल में पहले फ्राई होता है चिकन फ्राई होता है उसके बाद जो मसाले हमने डालने होते हैं ना वो डालते हैं तो मैं अपने तरीके से ये बनाने लगी तो अब डाल दूँगी मैं चिकन ये रात का मैरिनेशन करके रखा हुआ था तो अब ये डाल देंगे तेज़ आग से इसको कर लेना है अच्छी तरह इसको फ्राई करना है चिकन गल चुका है अच्छी तरह तो लहर से बांधें तो ये मैंने लिए थे काजू और थोड़े से बादाम थे तो ये मैंने कूट लिया तो अब इसको डाल देंगे इसमें लहरा ब आपके पास नारियल का बरादा हो तो वो भी डाल दें दो चम्मच उससे बहुत टेस्ट आता है तो अब ले लेंगे ये चार से पाँच अदर सब्ज मिर्चें हैं ये शामिल कर देंगे तो अब थोड़ा सा पानी शामिल कर देंगे तो ये वाइट कौरमा चिकन वाइट कौरमा तैयार हो गया ये देखो माशाल्लाह से बहुत ही ज़बरदस्त